ऑनलाइन मार्केटिंग के वीडियोस पाने के लिए उज्जवल चक्रवर्ती चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये एकदम फ्री है और हर वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलने के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। नमस्कार दोस्तों, उज्जवल चक्रवर्ती यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का स्वागत है। आज कोई ऑनलाइन इनकम वाला कोई वीडियो नहीं दूंगा। आज एक रिव्यू होगा। रिव्यू देने के लिए मेरा साथ हाजिर है संचिता चक्रवर्ती, जो मेरा बेटी है। तो लेट्स स्टार्ट। आज एक रिव्यू कैसा लगेगा आप लोगों को, अगर अच्छा लगे जरूर लाइक कमेंट कीजिए। और इससे पहले अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर मेरे चैनल पे जाके सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कमेंट और शेयर भी करिएगा। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम संचिता है। आप लोगों को तो पता ही चल गया होगा कि मैं कौन हूँ। हाँ, तो शुरू करते हैं कि रिव्यू के साथ मैं आज बताऊंगी कि इसका प्राइस क्या है, मैंने जो फिजिट स्पिनर खरीदा है उसका शिपिंग चार्जेस वगैरह वगैरह, स्पिनिंग ड्यूरेशन और भी बहुत कुछ जो सब इम्पॉर्टेंट है आप लोगों के लिए जानने के लिए। हाँ, तो सबसे पहली बात, मैंने इसको ख़रीदा है पेटीएम से। आप लोगों ने सुना होगा कि बहुत लोगों ने फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, स्नैपडील, शॉपक्लूज़ और भी बहुत सारे साइट से ख़रीदा होगा, लेकिन वहाँ पे बहुत ही कॉमन कलर्स मिलते हैं और बाकी सब जो अनकॉमन है वो बहुत ही महंगे होते हैं। मतलब हम इन पे स्पेंड करने के लिए इतना पैसा तो हर कोई नहीं दे सकता, नहीं। हाँ, तो मैंने इसको ख़रीदा 349 में और शिपिंग चार्जेस 1 रुपये था और ये बहुत ही कम था, पता है मुझे। इसका कलर भी बहुत अनकॉमन है, देख सकते हैं पूरा रेनबो कलर है। इसमें सारे कलर्स है। ये बहुत ही सुंदर दिखता है और पूरा मेटालिक बॉडी है और बहुत ही हार्ड है। खाने के बाद 2-3 बार मुझसे गिर भी गया था। बहुत अट्रैक्टिव दिखता है, पापा को भी पसंद आया। हाँ, तो अब शुरू करते हैं इसके ड्यूरेशन के साथ। हाँ, अगर आप इसको हॉरिजॉन्टली स्पिन करेंगे तो ये 30 सेकेंड चलेगा, अगर वर्टिकली स्पिन करोगे तो 10 सेकेंड चलेगा। हाँ, तो अब इसका कलर पे जाते हैं। इसका मेट नहीं है, लाइक ग्लॉसी भी नहीं है, लाइक मीडियम में है, अच्छा है। हर जगह पे कलर बहुत रंगीन सा है और देखते लगता तो नहीं कि रंग उठ जाएगा और नहीं। और यहाँ पे बियरिंग बॉल्स भी है। ये घूमता बहुत स्मूथ है, ये बहुत हार्ड है, लाइक उतना भी हार्ड नहीं, लाइक घूमने के लिए हार्ड है, बहुत स्मूथ ही घूमता है। और आपको इसको कहते तो स्ट्रेस रिलीवर है, अब वो आपको यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। अब बाकी आप लोगों की मर्ज़ी। आप लोगों को लगता होगा कि फिजिट स्पिनर बेकार हो सकता है, लेकिन नहीं, बेकार नहीं है। लाइक आप लोग स्पेंड करेंगे तो इट्स वर्थ स्पेंडिंग मनी ऑन इट। हाँ, तो आप लोगों को लगता होगा कि ये क्या है, टाइम पास करने का कुछ चीज़ और भी बहुत कुछ है, प्रोडक्टिव काम कर सकते हैं। हाँ, लेकिन कभी कभी कुछ अलग तो करना चाहिए ना जनरेशन के साथ चलने के लिए। तो आप लोगों के लिए ये बहुत ही अच्छा चीज़ है। आपको ये वीडियो बहुत पसंद आए तो थोड़ा सा प्यार दिखाना, लाइक और कमेंट्स करके। तो मैं नेक्स्ट रिव्यू वीडियो के लिए फिर से आऊँगी आप लोगों से मिलने। थैंक यू। तो कैसा लगा ये रिव्यू? अगर अच्छा लगे तो जरूर लाइक कमेंट और शेयर करना। और कॉन्टेस्ट वाला वीडियो तो आप लोगों को याद ही होगा। अगर किसी ने अभी तक नहीं देखा तो मेरा पिछले वाला वीडियो आप देख लीजिए, उसमें डिटेल्स है। आप हर सब्सक्राइबर इसमें पार्टिसिपेट कीजिए और कंटेस्ट में पार्टिसिपेट करने के बाद आप लोगों का वो वीडियो में डिटेल्स में दिया हूँ, आप देख लीजिएगा। और तब तक आप अच्छे रहे, खुश रहे और मैं इसी तरह अच्छा वीडियो में लाता रहूँगा आप लोगों के लिए। तो तब तक खुश रहे, बाय बाय।